ये पुलिस वाला अपनी बीवी के पीछे जीपीएस लगा देता है क्योंकि उसे अपनी पत्नी पर शक था कि उसका किसी के साथ चक्कर चल रहा है और वो अपनी पत्नी के जाने के बाद जीपीएस चालू करके उसकी मदद से उसका पीछा करता है और वो थोड़ी देर बाद उस लोकेशन पर पहुंच जाता है जहां उसकी बीवी का लोकेशन दिखा रहा था और वो वहां पहुंचते ही अपने ससुर को कॉल करके बुला लेता है, इधर आ जाओ, आज तुम्हारी बेटी की सभी करतूतें दिखाता हूँ। और वो लड़की उसके बॉयफ्रेंड के साथ रूम में बातें कर रही थी। तभी उसके ससुर के आने के बाद जिस रूम में उसकी बीवी का लोकेशन दिखा रहा था उस रूम का दरवाजा खटखटाता है और उसकी बीवी दरवाजा खोलने जाती है तो वो उसे रंगे हाथ पकड़ लेता है। फिर उस लड़की के साथ जो हुआ उसे बिल्कुल भी मिस मत करना। उससे पहले प्लीज वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दरअसल इस लड़की के अफेयर के बारे में उसके पिता को भी पता था और उसने अपनी बेटी की शादी सिर्फ पुलिस वाले के पैसे देखकर करवाई थी।